পাল্টে নীর সাথে স্ত্রীর অবৈধ সম্পর্কে জেরে আত্মঘাতী হয়েছেন স্বামী। জানা গিয়েছে প্রায় ৬ বছর আগে বিবাহ হয়েছিল নীরসা থানার মেসের রাধুনী দায়িত্বে থাকা সিন্টুর। তার সাথেই থাকতেন তার স্ত্রী। কিন্তু অভিযোগ যে সেই থানায় কর্মরত অবিনাশ পাণ্ডে নামক পুলিশ কর্মীর সাথে পরকীয়ায় জড়িয়ে পড়েন তার স্ত্রী। গত ১৬ সেপ্টেম্বর সেই পুলিশকর্তার সাথে নিজের স্ত্রীকে আপত্তিজনক অবস্থায় দেখে ফেলেন সিন্টু। এই বিষয়ে ২০ তারিখ থানায় একটি বৈঠকও হয়। সেই বৈঠকে নাকি সিন্টু বলেছিল, আমার মৃত্যু হলে অবিনাশ পাণ্ডে এবং আমার স্ত্রী হবে দায়ী। তারপর থেকে হতাশায় ভুগছিল সে। আর আজ শুক্রবার সকালবেলায় চিরকুণ্ডায় তার বাড়ি থেকে ঝুলন্ত অবস্থায় উদ্ধার হয় তার দেহ। এরপর চাঞ্চল্য ছড়ায় এবং মৃতদেহ থানায় রেখে বিক্ষোভ দেখায় গ্রামবাসীরা। সেই কনস্টেবলকে সাসপেন্ড করা হয়েছে বলে জানালেন চিরকুণ্ডা থানার আধিকারিক সুনীল কুমার সিং। তবে মৃতের পরিবার এই ঘটনাকে হত্যা বলে অবিনাশ পাণ্ডে এবং সিন্টুর স্ত্রীকে গ্রেপ্তার করার দাবি জানিয়েছে। এই ঘটনা নিয়ে ডেপুটি সুপার আমাদের প্রতিনিধি ওয়াসিম খানকে ফোনে কি জানালেন শুনুন। ব্যুরো রিপোর্ট ২৪ ঘন্টা লাইভ। নিশা ক্যান্টিনে আমার ছেলে বউ দুজনে কাজ করছে। থাকতে থাকতে অবিনাশ পাণ্ডের সঙ্গে সম্পর্ক হয়ে গিয়েছে। আমার ছেলে অবিনাশ পাণ্ডে কে? পুলিশ আই। অবিনাশ পাণ্ডে পুলিশ এস আই। ওইখানে ওদের সম্পর্ক হয়েছে। নিশা থানা পুলিশ স্টাফ অবিনাশ পাণ্ডে ওর সঙ্গে সম্পর্ক হয়েছে, দিয়ে সেটি আমার ছেলের চোখে পড়ে। ওইদিকে যে কুয়াতলটা আছে ধারিতে ওইখানে, তখন ও আমার ছেলে গাল দিয়েছে, ওকে আমাকে গাল দিয়েছে। সে কোথাও আমার ছেলে আমাকে ফোনে বলেছে যে মা আমি নেব। তারপরে কি হইলো, ওইখান থেকে ওই দেখার পরে অবিনাশ পাণ্ডে বললো লেসেন তো ৫,০০০ টাকা রেখে দে, আর আরও যদি তোর দরকার হয় তো আমি তোকে আরও টাকা দেবো। তখন আমার ছেলে জবাব দিলে বলছে, স্যার আমরা গরিব হইতে পারি, আমাদের টাকার দরকার নেই। আমরা গরিব হইতে পারি, আমরা টাকার ভোকালয়, আমরা নিজের ইজ্জত চাই। এটা কি কোনো খারাপ বলেছে আমার ছেলে? বলে নেই। দিয়ে ওখান থেকে ও ওরা বলে পরে বিরাইছে। তারপরে এবারে কে যে কী করেছে ও চিন্তাও করে না কিছুই না। চার পাঁচজনা ছেলে বাইকে করে আসে বিডিও অফিসটার কাছে। বিডিও অফিসের কাছে ওকে পুরা ঠুকেছে। সেদিন থেকে ও খালি অল্প করে জল বাদ দিয়ে কিছু খায় না। হ্যাঁ, এলাকা মানুষ রূপে দুর্ভাগ্য বিষয় হিসেবে প্রশাসনিক পদকারী সংলিপ্ত হ্যাঁ। हमको तो लगता है जांच में भी सही होगा कि नहीं होगा, ये तो दुर्भाग्य विषय है। जांच में सबसे बड़ी बात है कि जांच निष्पक्ष रूप से प्रशासन को करना चाहिए। जहां प्रशासनिक पदाधिकारी का नाम आ रहा है, ये सबसे बड़ी दुर्भाग्य विषय है। आपको सूचना के घटना के बारे में कब सूचना मिला? घटना के बारे में मेरे को फोन किया गया, उनका भाई फोन किया हमको, इस तरह घटना हुआ तो मैंने पहुंचा। वहां पहुंचा के सारा वस्तुति को देखा हमने। उनके बाद उनका जो एक समझौता हुआ था, मुझे विशेष सूत्र से पता चला है, उन लोगों ने कहा कि कोई चीज मनीषा थाना कोई पदाधिकारी द्वारा कोई स्टाफ द्वारा एप्लीकेशन को लिखा गया था। वो एक जांच की विषय है कि सुनिए, हैंड राइटिंग जाँच होती है, वो जांच के विषय किसने लिखा उस चीज को उससे पूछा जाए। उसमें लिखा है थाना परिसर में इसका हुआ है, दोनों में समझौता हुआ, उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है अगर मेरी मृत्यु होती है तो मेरी पत्नी वनश्री चक्रवर्ती एवं अविनाश पांडे ये दोनों दायी होंगे। आपके तरफ से किस तरह का प्रयास किया जाएगा? आपके जो वार्ड में जो आपके जो ये जो मृतक जो परिवार, हर संभव प्रयास किया जाएगा। किस तरह का आप उनको सहयोग करेंगे? हर संभव प्रयास किया जाएगा। हम लोग जेएमएम अभी आप लोगों का मांग क्या है? हम लोग जेएमएम से अभी आप लोगों का मांग क्या है? जिलाध्यक्ष से हम बात किए, जेएमएम का जो माने जो प्रेस प्रवक्ता है अर्णव जी अभी हमको फोन किए थे, उनसे भी हमने बात किया, उन्होंने डीएससी साहब से बात किए। हम लोग डीएससी साहब के लेवल का नहीं है, ये एसएससी साहब का लेवल का है। इस सबसे अभी मांग क्या है आपका? क्या चाहते हो? जो दोषी है उसको सजा मिले। प्रशासनिक पदाधिकारी होने के नाते अगर प्रशासन उसको सपोर्ट करता है, ये दुर्भाग्य विषय होगा। हेलो सर, नमस्कार। हाँ, पत्रकार वसीम खान बोल रहा हूँ। बोल रहे थे सर कि आपको फोन किए इसलिए कि एक मामला सर हुआ है, निरसा थाना का मामला है सर, और उसका जो पीड़िता है, पीड़ित जो चिरकुंडा थाना का अंडर में रहता है, चिरकुंडा घर हुआ, तो उसमें सर आ रहा है कि निरसा थाना में एक सिपाही पर जो है सर कंप्लेन हुआ है कि उसकी जो खाना बनाने वाली उसकी पत्नी के साथ जो है उसका साथ कुछ ये था, उसका रिलेशन था, समझे?
जिसपे जो है उसका जो हस्बैंड था उसमें उसने सुसाइड कर लिया। कल जो है चिरगुंडा थाना में लाके बॉडी को रख के लोग पूरा जो है भगदड़ किया है वहां का निवासी लोग, समझे। तो उसको जो है प्रभारी साहब बोले कि उसको तो सस्पेंड कर दिया गया सिपाही को, बाकी निर्देश जैसा डीएसपी साहब से बात हुआ होगा उनको अगर अरेस्ट ऑर्डर होगा तो हम अरेस्ट भी हम लोग करेंगे। तो सर इस विषय में सर क्या बोलिएगा आप? हम कुछ नहीं बोलेंगे, अनुसंधान में जो तथ्य आएगा उसके अनुसार कार्रवाई होगा। अच्छा, किसी को बोलना नहीं है, जैसा जिसके खिलाफ में साक्ष्य मिलेगा उस पर कार्रवाई होगा। अच्छा तो सर सिपाही पर नॉर्मल केस का नॉर्मल केस जैसा चलता है वैसा ही चलेगा जो भी रहेगा। अच्छा तो इन लोगों का कहना है सर, पीड़िता लोगों का कहना है कि इसको अरेस्ट किया जाए, सजा दिया जाए, इस तरह का घटना हुआ है। कोई नहीं कहेगा तो क्या अरेस्ट नहीं होगा? हाँ तो उसी सर घटना अगर अगर एविडेंस साक्ष्य है और कोई घटना किया है तो कोई नहीं कहेगा तभी हम लोग तो अरेस्ट करेंगे। अच्छा ठीक, वही वही सर जानकारी था लेना।